नमस्कार आदाब दोस्तों। उम्मीद है कि आप सभी को ये ऑडियो बुक की सीरीज़ बेहद पसंद आ रही होगी। वापस जिस वर्ग पर हम लोग छोड़कर गए थे वहीं से शुरुआत करते हैं। जमाल अब तो यही रह गया पता उसका। जमाल अब तो यही रह गया पता उसका। भली सी शक्ल थी, अच्छा सा नाम था उसका। फिर एक साया दरो बाम पर उतर आया। दरो बाम यानी दरवाज़ा और छत। फिर एक साया दरो बाम पर उतर आया। दिलो निगाह में फिर जिक्र छिड़ गया उसका। किसे खबर थी कि ये दिन भी देखना होगा। अब एतबार भी दिल को नहीं रहा उसका। एतबार यानी यकीन, भरोसा। किसे खबर थी कि ये दिन भी देखना होगा। अब एतबार भी दिल को नहीं रहा उसका। जो मेरे ज़िक्र पर अब कह कहे लगाता है। कह कहे यानी ठहाका, ऊंची आवाज़ में हंसना। जो मेरे ज़िक्र पर अब कह कहे लगाता है। बिछड़ते वक्त कोई हाल देखता उसका। मुझे तबाह किया और सब की नज़रों में वो बेकसूर रहा, ये कमाल था उसका। सो किससे कीजिए ज़िक्र नज़ाकत खदोखाल। ज़िक्र नज़ाकत खदोखाल यानी शरीर की सुंदरता का वर्णन। खदोखाल यानी फ्रेम, शरीर। नज़ाकत आप बेहतर जानते हैं, और ज़िक्र यानी बात करना। सो किससे कीजिए ज़िक्र नज़ाकत खदोखाल। कोई मिला ही नहीं सूरत आशना उसका। जो साया साया शबो रोज़ मेरे साथ रहा। गली गली मैं पता पूछता फिरा उसका। जमाल उसने तो ठानी थी उम्र भर के लिए। जमाल उसने तो ठानी थी उम्र भर के लिए। ये 4 रोज़ में क्या हाल हो गया उसका। सुलूके नारवा का इसलिए शिकवा नहीं करता। सुलूके नारवा यानी अनुचित व्यवहार। सुलूके नारवा का इसलिए शिकवा नहीं करता कि मैं भी तो किसी की बात की परवाह नहीं करता। तेरा इसरार सर आँखों पे तुझको भूल जाने की। इसरार यानी आग्रह। तेरा इसरार सर आँखों पे तुझको भूल जाने की। मैं कोशिश करके देखूंगा मगर वादा नहीं करता। बहुत होशियार हूँ, अपनी लड़ाई आप लड़ता हूँ। मैं दिल की बात को दीवार पर लिखा नहीं करता। अगर पड़ जाए आदत आप अपने साथ रहने की। ये साथ ऐसा है कि इंसान को तन्हा नहीं करता। ज़मीं पैरों से कितनी बार एक दिन में निकलती है। मैं ऐसे हादसों पर दिल मगर छोटा नहीं करता। हिसाबे उम्र जब देना पड़ेगा। हिसाबे उम्र यानी उम्र का हिसाब। हिसाबे उम्र जब देना पड़ेगा तो जम्मो खर्च का झगड़ा पड़ेगा। जम्मो खर्च यानी लेखा जोखा। हमें होगा खसारा उम्र भर का। खसारा यानी नुकसान, लॉस। हमें होगा खसारा उम्र भर का। तुझे सौदा बहुत महंगा पड़ेगा। बनी जो सुलह का बाइस किसी दिन। सुलह यानी दोस्ती मिलाप, सुलह जिसको हम लोग कहते हैं। बाइस यानी रीज़न, कारण। बनी जो सुलह का बाइस किसी दिन। उसी दीवार का झगड़ा पड़ेगा। कदम उल्टे जहाँ पड़ने लगेंगे वहाँ से रास्ता सीधा पड़ेगा। खराबा ही कोई आबाद कर लो। खराबा यानी वीराना। खराबा ही कोई आबाद कर लो, न जाने कब तलक रहना पड़ेगा। हवा का रुख बदलने की तलब में। हवा का रुख बदलने की तलब में
हवा के साथ भी चलना पड़ेगा। शजर भी काटने हैं आंगनों से, परिंदों का भी दिल रखना पड़ेगा। शजर यानी पेड़। शजर भी काटने हैं आंगनों से, परिंदों का भी दिल रखना पड़ेगा। दोराहे पर खड़े कब तक रहोगे, कोई तो फैसला करना पड़ेगा। बरस बरस से मुझे इंतज़ार था जिसका, पलक झपकने से पहले वो लम्हा बीत गया। सहर तलक कोई आया न साथ के घर में, बरामदे में कोई रात भर टहलता रहा। सहर यानी सुबह। सहर तलक कोई आया न साथ के घर में, बरामदे में कोई रात भर टहलता रहा। मैं आंखें बंद किए जागता रहा शब भर, कि कोई ख्वाब किसी भूले बिसरे लम्हे का। फिर उसका नाम है क्यों ज़ीनते दरो दीवार। ज़ीनते दरो दीवार यानी दीवार और घर की सौंदर्यता। फिर उसका नाम है क्यों ज़ीनते दरो दीवार। वो एक शख्स जो अब तेरे शहर में न रहा, दबे कदम उतर आई है रात पेड़ों पर। वो सो के उठा कोई जुगनू आँख मलता हुआ, गरां गुजरता है बेहद ये सांस का उलझाव। गरां यानी भारी बोझल। गरां गुजरता है बेहद ये सांस का उलझाव। हमारे रास्ते में और फासले न बिछा, सदा भी देगा मुलाकात का तमन्नाई। सदा यानी आवाज़। सदा भी देगा मुलाकात का तमन्नाई। खुला न छोड़ के बैठ अपने घर का दरवाज़ा, मेरी बयाज से काटे हैं किसने शेर जमाल। ये मेरे बाद मेरे घर में कौन आया था। दिले पज मुर्दा को हम रंगे अब्रोबाद कर देगा। दिले पज मुर्दा यानी उदास दिल। हम रंगे अब्रोबाद यानी घटा और हवा की शक्ल का। दिले पज मुर्दा को हम रंगे अब्रोबाद कर देगा। वो जब भी आएगा इस शहर को बर्बाद कर देगा। वो सारे राबते तोड़ेगा हमसे और अचानक फिर, राबते यानी संबंध रिश्ते। वो सारे राबते तोड़ेगा हमसे और अचानक फिर, ताल्लुक़ की नई सूरत कोई ईजाद कर देगा। ईजाद यानी आविष्कार करना, इन्वेंट करना। वो सारे राबते तोड़ेगा हमसे और अचानक फिर, ताल्लुक़ की नई सूरत कोई ईजाद कर देगा। गुज़र जाएगी ये भी शाम पिछली शाम के मानिंद। मानिंद यानी तरह। गुज़र जाएगी ये भी शाम पिछली शाम के मानिंद, कि मैं कुछ अर्ज़ कर दूंगा वो कुछ इरशाद कर देगा। मैं उससे मिलने क्यों दिल को भला हमराह ले जाऊं। हमराह यानी साथ। मैं उससे मिलने क्यों दिल को भला हमराह ले जाऊं, कि ये एक उम्र की मेहनत मेरी बर्बाद कर देगा। हर कर्ज़ सफ़र चुका दिया है, दश्त और नगर मिला दिया है। कर्ज़ सफ़र यानी सफ़र का कर्ज़, दश्त यानी जंगल। हर कर्ज़ सफ़र चुका दिया है, दश्त और नगर मिला दिया है। जुज़ इश्क किसे मिली ये तौफ़ीक। जुज़ यानी सिवा और तौफ़ीक कृपा या खुदा के देन। जुज़ इश्क किसे मिली ये तौफ़ीक, जो पाया उसे गंवा दिया है। पहले ही बहुत था हिज्र का रंज। हिज्र यानी जुदाई। पहले ही बहुत था हिज्र का रंज, अब फासलों ने बढ़ा दिया है। आबादियों से गए हुओं को सहराओं ने हौसला दिया है। दीवार बदस्त राह रो थे। दीवार बदस्त यानी दीवार उठाए हुए, दस्त यानी हाथ, हाथ में उठाए हुए, और राह रो यानी राहगीर। दीवार बदस्त राह रो थे, किसने किसे रास्ता दिया है। बिछड़ा तो तसल्ली दी है उसने,
किस धुंध में आईना दिया है। मैं बुझ तो गया हूँ फिर भी मुझ में रोशन तेरे नाम का दिया है। क्यारी क्यारी खाली है, गहरी सोच में माली है। रंग है वो उड़ने वाला, एक तस्वीर बना ली है। हाथ हवाओं में लहराए, गाड़ी जाने वाली है। नामानूस लबो लहजा, नामानूस लबो लहजा यानी अपरिचित हाव भाव। नामानूस लबो लहजा, सूरत देखी भाली है। माएँ दरवाज़ों पर हैं, बारिश होने वाली है। कुछ नहीं उसकी मुट्ठी में, मेरा हाथ भी खाली है। फिर इफ्शा एक राज हुआ, इफ्शा यानी प्रकट। फिर इफ्शा एक राज हुआ, फिर एक बात छुपा ली है। लहराई ज़ख्मों की फसल, बदन बदन हरियाली है। अब ये बूढ़ी दुनिया जमाल, आँख झपकने वाली है। वो हाथ और ही था, वो पत्थर ही और था। देखा पलक झपक के तो मंजर ही और था। तेरे बगैर जिसमें गुजारी थी सारी उम्र, तुझसे जब आए मिलके तो वो घर ही और था। सुनता वो क्या कि खौफ बज़ाहिर था बेसबब। खौफ यानी डर, बज़ाहिर यानी एकदम सामने, ज़ाहिर था, और बेसबब यानी कि बग़ैर किसी कारण के। सुनता वो क्या कि खौफ बज़ाहिर था बेसबब। कहता मैं उससे क्या कि मुझे डर ही और था। जाती कहाँ पे बच के हवाए चराग गिर। हवाए चराग गिर यानी चराग की हवा। जाती कहाँ पे बच के हवाए चराग गिर। मुझ जैसा एक मेरे बराबर ही और था। गिर का मतलब होता है कब्जे में किया हुआ। हवाए चराग गिर यानी चराग ने जो हवा अपने कब्जे में की हुई है। जाती कहाँ पे बच के हवाए चराग गिर। मुझ जैसा एक मेरे बराबर ही और था। क्या होते हम कलाम भला साहिलो चराग। हम कलाम यानी आपस में बात करने वाले। क्या होते हम कलाम भला साहिलो चराग। वो शब ही और थी, वो समुंदर ही और था। सब बदलते जा रहे हैं सर बसर अपनी जगह। सर बसर यानी एक एक करके। सब बदलते जा रहे हैं सर बसर अपनी जगह। दश्त अब अपनी जगह बाकी, न घर अपनी जगह। मैं भी नादिम हूँ कि सबके साथ चल सकता नहीं। नादिम यानी शर्मिंदा। मैं भी नादिम हूँ कि सबके साथ चल सकता नहीं, और शर्मिंदा हैं मेरे हमसफ़र अपनी जगह। क्यों सिमटती जा रही हैं खुद ब खुद आबादियाँ। छोड़ते क्यों जा रहे हैं बामो दर अपनी जगह। बामो दर यानी छत और दरवाज़ा। क्यों सिमटती जा रही हैं खुद ब खुद आबादियाँ। छोड़ते क्यों जा रहे हैं बामो दर अपनी जगह। चांद के हमराह वो जलवा नुमा है बाम पर। चांद के हमराह यानी चांद के साथ। जलवा नुमा यानी जिसका जलवा है, और बाम यानी छत। चांद के हमराह वो जलवा नुमा है बाम पर, और कदमों को पकड़ती रह गुजर अपनी जगह। जो कुछ इन आँखों ने देखा है मैं उसका क्या करूं। शहर में फैली हुई झूठी खबर अपनी जगह। एक अंदेशा तो उसकी हम रही से है मुझे। अंदेशा यानी संदेह। एक अंदेशा तो उसकी हम रही से है मुझे। हम रही यानी साथ। और फिर उसके बिछड़ जाने का डर अपनी जगह। उस नगर से कूच करना भी मेरे बस में नहीं। इस नगर पर मेरे दुश्मन का असर अपनी जगह। मैं जमाल अपनी जगह से इसलिए हटता नहीं। मैं जमाल अपनी जगह से इसलिए हटता नहीं।
وہ گھڑی آ جائے شاید لوٹ کر اپنی جگہ۔ عجب اندھیری رات کا نظارہ تھا، زمین آنکھ تھی فلک ستارہ تھا۔ وہ کون ہاتھ ہوگا جس نے پہلی بار چراغ اونچے طاق سے اتارا تھا، جو صرف خشکیوں کے رہنے والے تھے۔ خشکیوں یعنی سوکھے پن کے، سوکھی جگہ کے، جو صرف خشکیوں کے رہنے والے تھے۔ سمندر ان کا آخری سہارا تھا۔ میں پانیوں کے پہلے مرحلے تلک، جہاں پہ وہ تھا تیسرا کنارہ تھا۔ جلی تھیں صرف 4-6 عمارتیں، لپیٹ میں اگرچہ شہر سارا تھا۔ وہی مکان جس کے بام پر کبھی ایک آئینے کا عکس بے سہارا تھا۔ وہی دریچہ جس کی چھاؤں میں کبھی میں اپنی ساری کائنات ہارا تھا۔ وہی جگہ ہے جس جگہ تجھے کبھی تیرے پرانے نام سے پکارا تھا، مگر کسے بتائیں کون مانے گا، وہ خواب رات آنکھ میں دوبارہ تھا۔ پھر ایک سفر کے بعد دوسرا سفر، یہ بات ماننے کا کس کو یارہ تھا۔ یارہ یعنی طاقت، زور۔ پھر ایک سفر کے بعد دوسرا سفر، یہ بات ماننے کا کس کو یارہ تھا۔ پھر ایک عمر بیتنے کے باوجود وہیں کھڑا تھا میں، وہی نظارہ تھا۔ میں بوندا باندی کے درمیان اپنے گھر کی چھت پر کھڑا رہا ہوں۔ چراغ تھا کوئی جس کے ہمراہ رات بھر بھیگتا رہا ہوں۔ یہ اب کھلا ہے کہ ان میں میرے نصیب کی دوریاں چھپی تھی۔ میں اس کے ہاتھوں کی جن لکیروں کو مدتوں چومتا رہا ہوں۔ میں سن چکا ہوں ہواؤں اور بادلوں میں جو مشورے ہوئے ہیں، جو بارشیں اب کے ہونے والی ہیں ان کے قصے سنا رہا ہوں۔ اس ایک ویران پیڑ پر اب کئی پرندوں کے گھونسلے ہیں، جو پچھلے موسم میں لکھ گیا تھا وہ نام میں ڈھونڈتا رہا ہوں۔ سفر کی لذت سے بڑھ کے منزل کا قرب تو معتبر نہیں ہے۔ قرب یعنی نزدیکی، معتبر یعنی وشوست، سمانت، سمان کے قابل۔ سفر کی لذت سے بڑھ کے منزل کا قرب تو معتبر نہیں ہے۔ وہ مل گیا اور میں ابھی تک گلی گلی خاک اڑا رہا ہوں۔ ذرا سی بات پہ دل سے بگاڑ آیا ہوں، بنا بنایا ہوا گھر اجاڑ آیا ہوں۔ وہ انتقام کی آتش تھی میرے سینے میں، انتقام یعنی بدلہ، آتش یعنی آگ۔ وہ انتقام کی آتش تھی میرے سینے میں، ملا نہ کوئی تو خود کو پچھاڑ آیا ہوں۔ میں اس جہان کی قسمت بدلنے نکلا تھا اور اپنے ہاتھ کا لکھا ہی پھاڑ آیا ہوں۔ اب اپنے دوسرے پھیرے کے انتظار میں ہوں، جہاں جہاں میرے دشمن ہیں تاڑ آیا ہوں۔ میں اس گلی میں گیا اور دل و نگاہ سمیت جمال جیب میں جو کچھ تھا جھاڑ آیا ہوں۔ عشق میں راہ سے جو لوٹ کے گھر جاتا ہے، زندگی بھر کو پسے کوچہ و در جاتا ہے۔ پسے کوچہ و در یعنی دروازے اور گلی کے پیچھے۔ عشق میں راہ سے جو لوٹ کے گھر جاتا ہے، زندگی بھر کو پسے کوچہ و در جاتا ہے۔ لوگ اس شہر کے اب کم ہی دعا مانگتے ہیں، چاند اس شہر سے اب یوں ہی گزر جاتا ہے۔ ہجر میں ایسے اندھیرے بھی نہ دیکھے کوئی، دل منڈیروں پہ دیے دیکھ کے ڈر جاتا ہے۔ روز چڑھ جاتی ہے ایک اور پرت سورج کی، روز دیوار سے ایک سایہ اتر جاتا ہے۔ کیسی نیندیں ہیں کہ بند آنکھیں جگاتی ہیں مجھے،
کیسا سپنا ہے کہ ہر رات بکھر جاتا ہے، یوں گزرتا ہے بس اب دل سے تیرے وصل کا دھیان، وصل یعنی ملن، یوں گزرتا ہے بس اب دل سے تیرے وصل کا دھیان، جیسے پردیس میں تیوہار گزر جاتا ہے، کاسائے رنج ہمیشہ رہا لبریز جمال، کاسائے رنج ہمیشہ رہا لبریز جمال۔ کاسائے رنج یعنی دکھ کا پاتر، کاسا یعنی پیالہ، لبریز یعنی اوپر تک بھرا ہوا۔ کاسائے رنج ہمیشہ رہا لبریز جمال، آنکھ خالی ہو تو دل درد سے بھر جاتا ہے۔ نمسکار، آداب دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ پارٹ بھی بےحد پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ اور کسی کتاب کا آڈیو بک چاہتے ہیں تو ضرور کمنٹ کیجئے، اور جلد ہی میں اس کا آخری پارٹ لے کر آپ لوگوں کے سامنے آؤں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں، سوستھ رہیں، مست رہیں۔